सो हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। सो गाइस, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि जैसे आपने मेरे पिछले आर्ट वर्क्स देखे हैं उसमें मैंने पेंटिंग कलर्स और कलर पेंसिल का यूज़ किया है और स्केच पेन का भी मैं गाइस यूज़ किया था। और गाइस, आज की वीडियो उन आर्ट वर्क से, मेरे पिछले आर्ट वर्क से बिल्कुल डिफरेंट होने वाली है क्योंकि मैं आज यूज़ करने वाला हूँ शेडिंग पेंसिल्स। तो गाइस, वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। और गाइस, इस वीडियो का लाइक्स का एम रखते हैं 50। तो गाइस, लाइक्स का एम कंप्लीट कर देना। और गाइस, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को कर देना लाइक। तो गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। It's hard to breathe, but that's alright. Hush. तो भाई, इस वीडियो में मैं जो पेंसिल ग्रेड्स यूज़ करने वाला हूँ तो वो मैं आपको शो कर देता हूँ कि वो कौन से ग्रेड्स हैं और कौन सी पेंसिल्स हैं जो मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो भाई, लाइट शेडिंग के लिए यहाँ पर मैं यूज़ करने वाला हूँ HB पेंसिल और डार्क शेडिंग के लिए, थोड़ी सी डार्क शेडिंग के लिए यहाँ पर मैं यूज़ करने वाला हूँ 5B पेंसिल यूज़ करने वाला हूँ। और भाई, ज़्यादा डार्क शेडिंग के लिए यहाँ में मैंने 8B पेंसिल भी ले लिया है और यहाँ पर मैंने एक 6B पेंसिल ले लिया है। और यहाँ पर मेरे पास है वाइट ग्लास मार्किंग पेंसिल, तो ये आपको इजीली मिल जाएगी। ये वाइट ग्लास मार्किंग पेंसिल है। और यहाँ पर मेरे पास कुछ स्टम्प्स हैं। और गाइस, यहाँ पर मेरे पास एक इरेज़र है, टोम्बो मोनो इरेज़र, तो इसका भी मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ इस आर्ट वर्क में। तो यहाँ पर आपको सारा मेरा जो आप मटेरियल मैं यूज़ करने वाला हूँ तो आपको दिख रहा होगा। तो गाइस, ये वो मटेरियल जो मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो गाइस, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस यहाँ पर जो बर्ड में शेडिंग थी वो तो मैंने कर ली है। तो अब बस बैकग्राउंड इसका रहता है तो वो भी हम यहाँ पर कंप्लीट कर देते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया था मैं यहाँ पर चारकोल का यूज़ करने वाला हूँ बैकग्राउंड को कंप्लीट करने के लिए। तो गाइस चलिए यहाँ पर बैकग्राउंड कंप्लीट करते हैं। आपके सामने तो गाइस जैसे आपने अभी देखा है कि यहाँ पर मैंने चारकोल यूज़ किया और बीच में मैंने एक पेंसिल यूज़ की थी, वो भी चारकोल पेंसिल थी, सेम पेंसिल थी वो भी। तो गाइस मैंने सोचा कि आज कुछ न्यू ट्राई करें, तो आज मैंने ये शेडिंग टेक्निक्स के साथ कुछ न्यू ट्राई किया, क्योंकि मैंने ऑलरेडी पेंटिंग कलर्स और कलर पेंसिल से अपनी यूट्यूब चैनल पर वीडियोस अपलोड कर दी थी और आज मैंने सोचा कि कुछ न्यू ट्राई करते हैं, तो आज ये मैंने ट्राई किया। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर आप न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर देना और गाइस कमेंट जरूर करना
और गाइस वीडियो को शेयर कर देना। तो गाइस बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में।